अगर आपके होम थिएटर में ये आवाज़ आ रही है जैसे इसमें आ रही है, तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, आपको ये समस्या सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों आपने इसकी आवाज़ तो सुनी ली होगी कि किस प्रकार ये चल रहा गाना फिर भी खड़ खड़ की आवाज़ आ रही है इसकी जैसे। तो दोस्तों इस आवाज़ को कैसे ठीक करते हैं, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना, और वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, अगर चैनल पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। चलिए इसे ओपन कर लेता हूँ मैंने डायरेक्टली ओपन कर लिया दोस्तों इसे, और अब इसे देखते हैं कि क्या दिक्कत आ रही है इसमें और क्या नहीं आ रही है। दोस्तों ये जो आवाज़ आ रही है इसमें, तो इसमें ये दो प्रकार की दिक्कत होती है। एक तो कहीं पर भी जैसे कि कहीं पर टाँका लूज हो, तो जैसे भी लूज होता है तो वहाँ पे भी ये दिक्कत आती है, और एक दिक्कत वो भी आती है जो मैं वीडियो में आपको भाई बताऊँगा प्रैक्टिकल भी करके। तो चलिए पहले तो मैं इसका टाँका लगा लेता हूँ जहाँ जहाँ पे कुछ लूज हो सकते हैं। तो आप पहला स्टेप तो ये कर लीजिए, इससे आपकी समस्या अगर निकल जाती है तो अच्छी बात है, इससे ना निकलती है तो वो भी मैं सॉल्यूशन आज इस वीडियो में बताऊंगा आपको, वीडियो में एंड तक बने रहना। तो मैंने करीब करीब जहाँ पे भी मुझे मतलब लगा वहाँ पर मैंने इसमें लगा दी है, सोल्डिंग कर दिया मतलब। और दोस्तों फर्स्ट स्टेप तो ये हो गया कि सोल्डिंग करके आप इसको कंप्लीट कर सकते हो। दूसरा स्टेप होता है दोस्तों आईसी को आपको चेक कर लेना होता है कि आईसी आपकी ख़राब तो नहीं है। आपकी आईसी अगर ख़राब होती है दोस्तों फिर भी ये दिक्कत आती है। तो चलिए मैं इसे चेक कर लेता हूँ। मैंने सोल्डिंग तो कर ही ली है, एक बार इसे चला के चेक करते हैं। तो पहले मैं 2 स्क्रू कस लेता हूँ इसका, क्योंकि बेस इसका फटे ना। तो मैंने लगा लिया है, और अब चलिए इसी को चला के देखते हैं चल पाता है नहीं चल पाता है। दोस्तों कम्प्लीटली चल गया ये, और गाना भी चल रहा है। तो जैसे मैंने इसमें सोल्डिंग किया तो चल गया है। दोस्तों दूसरी जो समस्या होती है इसमें वह ये होती है कि अगर आपका सोल्डिंग करने से थोड़ी देर चलता है फिर वापस वगैरह हो जाता है, तो आपको ये कर लेना, अगर नहीं चले दोस्तों इसकी आईसी जो होती है उसको आपको रिप्लेसमेंट कर लेना है। तो ये दिक्कत आईसी से भी होती है दोस्तों। पहला काम तो आपको ये सोल्डिंग कर लेना है, और उसके बाद आपको आईसी रिप्लेसमेंट कर लेना है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब कर लेना।